दोस्तों, इलेक्ट्रो एक्सपर्ट चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं अक्षय अमृत और आज हम बात करने जा रहे हैं ओरिएंट आर्कटिक एयर हाई स्पीड सीलिंग फैन के बारे में। ये ओरिएंट का सबसे सस्ता पंखा है, सबसे इकोनॉमी फैन है जो कम बजट में आता है और बढ़िया स्पीड हमें इसकी मिलती है। ये करीब 1300-1400 की बढ़िया प्राइस रेंज में हमको मिल जाता है। इसका ऑर्डर लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जहां से आप इसको परचेस कर सकेंगे। दोस्तों, इसके बारे में बात करते हैं तो इसका स्विच है 1200 mm, 48 इंच की इसकी ब्लेड होती है। कुछ इस तरह के पैकेट में ये मोटर और कैनोपी वगैरह आते हैं। ये फैन का पैकेट कुछ इस तरह का बढ़िया पैकिंग में दिया हुआ है पंखा। चलिए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं किस तरह की मोटर है, किस तरह के अदर पार्ट्स हैं। तो दोस्तों, हम इसको अनबॉक्स करते हैं। इतने अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आपको हमारे और भी वीडियोस मिलते रहे, जैसे कि ओरिएंट के दूसरे फैंस के कूलर्स आदि के वीडियोस आपको मिलते हैं। अनबॉक्स करने के बाद हमें मिलता है, देखें, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन मैनुअल विद सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस एंड इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शंस। उसके बाद ये आधा फीट की डाउनरोड है, बढ़िया पेंट फिनिश और हेवी पाइप मटेरियल की। 2 कैनोपीज हैं, एक पर ओरिएंट का मोनो बना हुआ है, एक है ये शैकल जिसमें नट बोल्ट दिए हुए हैं फैन को सीलिंग में टांगने के लिए। एक ये वारंटी कार्ड है इस फैन का, 2 साल की इसकी ऑन साइट वारंटी होती है। डीलर के द्वारा फिल करके स्टाम्प करके दिया जाता है ये वारंटी कार्ड और हमें 2 साल के लिए संभाल कर रखना होता है, जरूरत पड़ने पर इसे दिखाना होता है। लास्ट में मिलता है इसका मेन पार्ट, इसकी मोटर। चलिए इसको मैं पन्नी से हटा कर दिखाता हूँ। ये देखें, कुछ इस तरह की मोटर हमें मिलती है ओरिएंट आर्कटिक एयर हाई स्पीड सीलिंग फैन की। देखें आप, ये बढ़िया मोटर है जो बजट में आता है 1300-1400 की रेंज में, उसके हिसाब से मोटर काफी अच्छी है, हेवी मोटर है और स्मूथ ऑपरेशन है। देखें आप, अब इसके बारे में कुछ बातें करते हैं जो पैकेट पर दी हुई है। देखें, देखिए फीचर्स में दिया है रिब्ड ब्लेड फॉर स्ट्रेंथ, मजबूत अच्छी रहे इसलिए रिब्ड पैटर्न वाली ब्लेड्स इसमें दी हुई हैं। फुली कॉपर मोटर फॉर लॉन्गर ड्यूरेबिलिटी, ये जो मोटर है 100% कॉपर वाइंडिंग में है जिससे कि इसकी ड्यूरेबिलिटी लंबी रहे, इसकी उम्र ज्यादा रहे। डबल बॉल बेरिंग्स फॉर लॉन्गर लाइफ, इसकी लाइफ ज्यादा रहे इसलिए इसमें डबल बॉल बेरिंग्स यूज किए हैं। इसके साथ ही इसकी स्पीड के बारे में बात करें दोस्तों तो 380 रिवॉल्यूशंस प्रति मिनट की हाई स्पीड इसकी होती है। देखिए आप, ये लिखा हुआ है हाई स्पीड फैन, जिनमें कम राउंड होते हैं उनमें हाई स्पीड नहीं लिखा होता है। ओरिएंट की ये खासियत है, हाई स्पीड फैंस पर हाई स्पीड लिख देता है। पावर कंजम्पशन की बात करें दोस्तों तो 78 वॉट्स का लो पावर कंजम्पशन है, बहुत ज्यादा कंजम्पशन नहीं करता है। इन्वर्टर पर आप इसको यूज कर सकते हैं और इसमें ये है कि आप ज्यादा देर तक इसको यूज कर पाएंगे इन्वर्टर पर, कम पावर कंज्यूम करने की वजह से। प्लेन पंखा है तो ज्यादा पावर कंज्यूम नहीं करते हुए स्पीड आपको अच्छी देता है। अब दोस्तों, इस मोटर के बाद इसकी ब्लेड्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये ब्लेड्स जो हैं किस टाइप की है वो देख लेते हैं हम। कुछ इस तरह की ब्लेड्स होती हैं इस फैन की। ये देखें आप, बढ़िया ब्लेड्स हैं, स्ट्रेंथ अच्छी है इनकी जैसा कि बताया गया था और स्पीड इसकी अच्छी मिलती है इन ब्लेड्स के जरिए। अब इस ब्लेड को इस मोटर के साथ लगाकर मैं दिखाता हूं कि फैन कैसा लगने वाला है ब्लेड लगाने के बाद। ब्लेड लगाने के बाद ओरिएंट आर्कटिक एयर फैन कुछ इस तरह का दिखता है। देखें आप, कुछ ऐसा लगता है फैन। ये ब्लेड इसकी बढ़िया एंगल वाली जिससे कि हाई स्पीड हमको मिल जाए। 380 राउंड 1 मिनट में मिलते हैं इस ब्लेड से। वो देखें आप, खूबसूरती काफी अच्छी है। ये व्हाइट कलर में देखें और गोल्डन टाइप का ये एक लाइनिंग जो है सर्कल बना हुआ है। इसमें आप देखें कि प्लेन है, व्हाइट है, तो इस तरह के व्हाइट पेंट पर काफी बढ़िया लगेगा, मैच करेगा। अगर फर्नीचर वाला रूम है तो ये अपोजिट कलर हो जाता है व्हाइट, इसलिए वहां भी ये मैच करेगा।
तो दोनों केस में ये फैन आपके रूम में मजा देगा। स्पीड आपको अच्छी मिलेगी और एयर डिलीवरी आपको अच्छी मिलेगी। लगभग 230 क्यूबिक मीटर प्रति मिनट की अच्छी एयर डिलीवरी आपको इस फैन में मिल जाती है। वो बजट में आता है। आप इसको ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो मैं ऑर्डर लिंक रखा हूँ डिस्क्रिप्शन में से आप ले सकते हैं, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। और आप हमारे दूसरे वीडियोस भी देख सकते हैं ओरिएंट फैंस के हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू।